सुनील जी, आपके लिए एक शायरी है, ध्यान से सुनिएगा। बड़े ही प्यार से बनाया है मैंने। शायरी की एक लाइन में अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दिल तेरी हसरतों से खपा कैसे हो, दिल तेरी हसरतों से खपा कैसे हो, तुझको भूल जाने की खता कैसे हो। रूह बन के समा गए हो मुझ में तुम, रूह बन के समा गए हो मुझ में तुम। रूह फिर जिस्म से जुदा कैसे हो, रूह फिर जिस्म से जुदा कैसे हो।